Good morning students. As you all know, English alphabet में 5 vowels होते हैं A, E, I, O, U. And in this video हम vowel I के बारे में पढ़ेंगे. Bin, bin, bin. Students, आप सभी को पता है IN को हम बोलते हैं in और इसके आगे अगर B लेटर आ जाए तो उसे हम बोलेंगे bin. Bin, bin, bin. Jumped on a tin. देखिए वर्ड TIN. हमें पता है IN होता है in और जो T लेटर है वो T की आवाज देता है. Tin. Ran with a lid. LID. Students, ID होता है id और LID बना lid. Fell in a bin. Poor bin, bin. दोबारा रीड करते हैं. Bin, bin, bin. Bin, bin, bin. Jumped on a tin. Ran with a lid. Fell in a bin. Poor bin, bin. Look at the pictures and read the words aloud. पहली पिक्चर देखिए, ये है fig. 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 नेक्स्ट वर्ड है bin. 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 थर्ड वर्ड है zip. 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 कोई भी बच्चा इसे जिप नहीं बोलेगा, इसे बोलते हैं zip. नेक्स्ट पिक्चर देखो, ये है 6. SIX. 6. नेक्स्ट पिक्चर देखो, ये है पिन. PIN. पिन. नेक्स्ट वर्ड है निब. NIB. निब. नेक्स्ट वर्ड देखिए, फिश. FISH. फिश. MIX. मिक्स. ये पिक्चर है बिब की. BIB. बिब. SIP. सिप. SIT. सिट. लास्ट पिक्चर देखो, ये है सिम. SIM. सिम. दोबारा रीड करते हैं. फिग. बिन. जिप. 6. पिन. निब. फिश. मिक्स. बिब. सिप. सिट. सिम. आगे देखते हैं. Fill I in the blanks to complete the following words. ये जो खाली जगह है ये होती है blanks और हमें इन blanks में I लेटर fill करना है ताकि ये जो words हैं ये complete हो सके. स्टार्ट करते हैं. LIP. lip. SIP. sip. HIP. hip. स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि IP साउंड देता है इप की, तो LIP बना लिप. नेक्स्ट वर्ड देखिए, IP हमें पता है इप की साउंड देता है, तो SIP बना सिप. IP इप की साउंड दे रहा है, आगे H लेटर लगा है तो बना हिप. आगे देखिए, HIT. हिट. FIT. फिट. PIT. पिट. स्टूडेंट्स, जो IT होता है वो इट की आवाज़ निकालता है, तो HIT हिट. IT इट की आवाज़ दे रहा है तो FIT फिट. जो P लेटर है वो प की आवाज़ देता है और IT होता है इट, तो पिट. PIT पिट. BIB. बिब. NIB. निब. RIB. रिब. जो IB होता है वो इब की आवाज़ देता है, तो BIB बिब.
जो एन लेटर है वो न की आवाज़ देता है और आई बी होता है इब, तो एन आई बी निब। जो आर लेटर है वो र की आवाज़ देता है और आई बी होता है इब, तो आर आई बी रिब। बी आई जी बिग, एफ आई जी फिग, डब्ल्यू आई जी विग। जो आई जी होता है वो इग की आवाज़ देता है और बी लेटर ब की आवाज़ देता है, तो बी आई जी बिग। एफ लेटर फ की आवाज़ देता है और आई जी होता है इग, तो एफ आई जी बना फिग। डब्ल्यू आई जी विग। एल आई एफ ई लाइफ, डब्ल्यू आई एफ ई वाइफ। एस आई एन जी सिंग। रिपीट करते हैं सारे वर्ड्स। लिप, सिप, hip, hit, fit, pit, bib, nib, rib, big, fig, wig, life, wife, sing,